ਪੀਟੀਆਈ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮਹਿੰਗਾਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਨੂਨ ਲੀਗ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਨੂਨ ਲੀਗ ਵਾਲੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਜਿਹੜੀ ਆ ਪੀਟੀਆਈ ਨੇ ਕੀਤੀ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਪੁੱਛਾਂਗੇ ਕਿ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕੀਤੀ ਕਿਹਨੇ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਤੋਸਾਖਾਨਾ ਚੋਰ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਓਵਨ ਫਰੀ ਚੋਰ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਸਾਡਾ ਭਾਈ ਹੈ ਮੁਲਕ ਦਾ ਵਫਾਦਾਰ ਨਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੁਲਕ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ 10-10 ਸੇਲਮੈਨ ਸੀ ਉਹ ਦੁਕਾਨਾਂ ਵੇਲੀਆਂ ਗੜ ਗਏ ਨੇ ਆ ਕੇ ਰੋਂਦਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋ ਗਿਆ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਕਿਰਾਏ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਿੰਨੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਮਰ ਗਿਆ ਜੀ ਲੁੱਟੇ ਗਏ ਜੀ ਸਾਡਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਜੇ ਬਚਿਆ ਕੀਤੀ ਸਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ 30 ਸਾਲ ਹਕੂਮਤ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸਾ ਲੁੱਟ ਕੇ ਬਾਹਰ ਲੈ ਗਏ ਨੇ 8-9 ਰੁਪਏ ਦਾ ਯੂਨਿਟ ਸੀ ਪੈਟਰੋਲ 60-65 ਰੁਪਏ ਲੀਟਰ ਸੀ ਜਦੋਂ ਦਾ ਆਇਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਹਿੰਗਾਈ ਜਿਉਂ ਉਹ ਤਾਂ ਗਈ ਹੈ ਉਹ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਆਈ ਦੋਨੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਕਿਹਨੂੰ ਪਾਇਆ ਸੀ ਮੈਨੇ ਕਿਸੇ ਕੋ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਮੈਨੇ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰ ਦਿਆ ਪੀਟੀਆਈ ਕੀ ਮੰਗਾਈ ਕੀ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹ ਹੀ ਮਾਰੇ ਗੱਲੇ ਪੜੀ ਹੋਈ ਹੈ उनके ही 4 साल ये जो है ना हमारे गले पड़े हुए हैं ये ना कहें कि नून लीग ने की हुई है ये उन्होंने की हुई है सीटा से इमरान खान कॉल देंदे सारी आवाम कि रश पै जाता ਤੁਸੀਂ ਮਹਿੰਗਾਈ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਸਾਰੇ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਦੇ ਅਸੀਂ ਠੀਕ ਹੈ ਕਿ ਸ਼੍ਰੀਲੰਕਾ ਤੇ ਦੇਖੋ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਨੂੰ ਸੁੱਟਿਆ ਨਾ ਗੱਡੀ ਸਮੇਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਵਾਮ ਬਾਹਰ ਆਈ ਇਨਕਲਾਬ ਆਇਆ ਇਨਕਲਾਬ ਆਏਗਾ ਤੇ ਮੁਲਕ ਸਹੀ ਹੋਏਗਾ ਜੋ ਆਤਾ ਨਾ ਉਹ ਕਹਤਾ ਮੁਝੇ ਅੱਛਾ ਕੋ ਸਿੱਧੀ ਸੀ ਬਾਤ ਹੈ ਔਰ ਹਮ ਉਹ ਕਹਿੰਗੇ ਜੋ ਹਮਾਰੇ ਹੱਕ ਮੇ ਅੱਛਾ ਹੋਗਾ ਆਵਾਮ ਦੀ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਦੀ ਪਈ ਆਵਾਮ ਬਸ ਦੋ ਨਾਨ ਖਾ ਲੈਂਦੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਚਲਾ ਲੈਂਦੀ ਤੇ ਸੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਹਿ ਰਹੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕੋਈ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਨੇ ਕੀਤੀ ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਜਬ ਸੇ ਆਇਆ ਤਬ ਸੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਪੀਟੀਆਈ ਨੇ ਉਹਨੂੰ ਬੀਜ ਬੋਇਆ ਔਰ ਹੁਣ ਤਨਾਵਰ ਦਰਖਤ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਨੂਨ ਲਈ ਕੱਟ ਰਹੀ ਹੈ करंट गवर्नमेंट हैगी है सारा सेल सेरा उहदे ते जांदा है ठीक है वह 1.5 साल तो चला गया वो बार बार तुसी उहदी ती गल करी जाओ कि इमरान खान ने महंगाई की इमरान यह जदों उत्ते सदा ते जांदे ने पार्लीमेंट च सब जफियां पा रहे हुंदे ने अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मैं हूं आपका भाई आपका दोस्त और आपका वही फनी सा होस्ट लाहौरी जानू नाज़रीन पीटीआई वाले कहते हैं कि महंगाई जी नून लीग ने की है तो नून लीग वाले कहते हैं महंगाई जी पीटीआई ने की अज अं आवाम पुछांगे कि महंगाई की कहने तुम आवाम ही ज़्यादा अच्छा दस सकती है ताकि कोई गल है तीस थले कमेंट्स कर दियो आयो मेरे नाल जिस दौर में लुट जाए गरीबों की कमाई उस दौर के हाकम से कोई भूल हुई है साजे सारे लीडर साजे मोहतरम ने लेकिन मुखलस कोई भी नहीं वह कोई कहता तोसाखाना चोर कोई कहता जी ओवन फ्री चोर ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਭਾਈ ਨੇ ਇਹ ਵੀ ਸਾਡਾ ਭਾਈ ਹੈ ਮੁਲਕ ਦਾ ਵਫਾਦਾਰ ਨਾ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮਜ਼ਦੂਰ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਅਫਸਰ ਨੇ ਉਹ ਮਾਰੇ ਗਏ ਨੇ ਕਿਹਦਾ ਹੁਕਮ ਮੰਨਣ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਸੋਵਾਂ ਇੰਟਰਵਿਊ ਹੈ ਕਿਆ ਕਿਆ ਥੱਕ ਗਿਆ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਕੋਈ ਉਮਰੇ ਫਰੂਕ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਮੰਗਣਾ ਕੋਈ ਲੀਡਰ ਭੇਜੇ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿੰਦਾ ਇਜਰਾ ਫਰਾਕ ਦੇ ਕੁੱਤਾ ਮਰਿਆ ਦਾ ਸਾਹਿਬ ਉਮਰ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਣ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮੁਲਕ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਗਿਆ ਸਾਡੇ ਦੁਕਾਨਦਾਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ 10-10 ਸੇਲਮੈਨ ਸੀ ਉਹ ਦੁਕਾਨਾਂ ਵੇਲੀਆਂ ਗੜ ਗਏ ਨੇ ਆ ਕੇ ਰੋਂਦਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋ ਗਿਆ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਬਿੱਲ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਕਿਰਾਏ ਉਹ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦਾ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਰੋਟੀ ਤਲੀਮ ਸਭ ਬੇੜਾ ਗਰਕ ਹੋ ਗਿਆ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਕਿ ਜ਼ਮੀਰ ਜਾਗ ਜਾਏ ਕੋਈ ਆਵਾਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਸੋਚ ਲੈਣ ਇਹਨਾਂ ਸੋਚਣਾ ਕਿਸੇ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਦਰਬਾਰ ਸ਼ਰੀਫ ਬੈਨਾ ਚੇਅਰਮੈਨ ਮਹਿਕਮਾ ਕਾਫ ਦਾਤਾ ਦਰਬਾਰ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਿੰਨੇ ਲੋਕ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਮਰ ਗਿਆ ਜੀ ਲੁੱਟੇ ਗਏ ਜੀ ਸਾਡਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਜੇ ਬਚਿਆ ਦੁਆ ਕਰਦੀ ਸੀ ਯਾ ਅੱਲਾ ਕੋਈ ਰਹਿਮ ਫਰਮਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਅਮਲਾਂ ਦੀ ਸਜ਼ਾਵਾਂ ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਅਮਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਲੀਡਰਾਂ ਨੂੰ ਕਹੀਏ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਵਾਮ ਵੈਸਾ ਹੁਕਮਰਾਨ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਮਹਿੰਗਾਈ ਤੁਸੀਂ ਅਸੀਂ ਕੀਤੀ ਅੱਛਾ ਹਾਂਜੀ ਨਾ ਪੀਟੀਆਈ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੁਛ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਨਾ ਨੂਨ ਲੀਗ ਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਗਏ ਅਸੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸਹੀ ਹੋਏਗੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਸਹੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਆਵਾਮ ਸਹੀ ਹੋਏ ਕਿ ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਵਾਦੀਆ ਕਰਤਾ ਕਿ ਜੈਸੀ ਆਵਾਮ ਵੈਸੇ ਹੁਕਮਰਾਨ ਸਾਡੀ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਸਹੀ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਬਾਕੀ ਸਾਰੇ ਸਹੀ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਕੀਤੀ ਸਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਨੇ 30 ਸਾਲ ਹਕੂਮਤ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜਾ ਪੈਸਾ ਲੁੱਟ ਕੇ ਬਾਹਰ ਲੈ ਗਏ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਪੀਟੀਆਈ ਨੇ ਕੀਤੀ ਪੀਟੀਆਈ ਦੇ ਸਿਆਸਤ ਦਾ ਤਾਂ ਹੀ ਨਾਮ ਹੈ ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਇਹੀ ਜਿਹਨੇ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 30 ਸਾਲ ਹਕੂਮਤ ਕੀਤੀ ਉਹ ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਹੀ ਹੈ ਇਹ ਜਨਾਬ ਦੋਵੇਂ ਇੱਕੋ ਜਾਈ ਨੇ ਅੱਛਾ ਜੀ ਦੋਵੇਂ ਇੱਕੋ ਜਾਈ ਨੇ ਕਿ ਕੋਈ ਇਸ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਦੋਨੋਂ ਇੱਕ ਜੈਸੇ ਘੱਟ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਤੋਂ ਲੱਤਾਂ ਖਿੱਚਣ ਵਾਲੇ ਨੇ ਅੱਛਾ ਇਸ ਸਿਲਸਿਲੇ 'ਚ ਮੁਲਕ ਦਾ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਫਿਕਰ ਹੀ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪੀਟੀਆਈ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜੀ ਪੀਟੀਆਈ ਨਹੀਂ ਪੀਟੀਆਈ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕਿੰਨਾ ਅੱਛਾ ਮੁਲਕ ਚੱਲਦਾ ਪਿਆ ਸੀ ਕਿੰਨਾ ਕਿ ਯੂਨਿਟ ਕਿੰਨੇ ਦਾ ਸੀ ਬਿਜਲੀ ਦਾ 8-9 ਰੁਪਏ ਦਾ ਯੂਨਿਟ ਸੀ ਪੈਟਰੋਲ 60-65 ਰੁਪਏ ਲੀਟਰ ਸੀ ਜਦੋਂ ਦਾ ਆਇਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਹਿੰਗਾਈ ਜਿਉਂ ਉਹ ਤਾਂ ਗਈ ਹੈ ਉਹ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਨਹੀਂ ਆਈ ਮੁਲਕ ਸੱਤਿਆਨਾਸ਼ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਜਿਹਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸੀ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸਭ ਕੁਝ ਹੋਇਆ ਕੰਮ ਤੇ ਕੀਤਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਰਜ਼ਾ ਵੀ ਲਿਆ ਤੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਵੀ ਕੀਤੀ ਦੋਨੋਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਦੋਨੋਂ ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਕਿਹਨੂੰ ਪਾਇਆ ਸੀ ਮੈਨੇ ਕਿਸੇ ਕੋ ਵੀ ਨਹੀਂ ਅੱਛਾ ਮੈਨੇ ਜ਼ਾਇਆ ਕਰ ਦਿਆ ज़ाया कर दिया महंगाई है वैसे है ये आप मुझे बताएं कि जब 2018 के इलेक्शन हुए थे तो तब घी का पैकेट कितने का था अच्छा। 125 रुपये का था तो 500 रुपये का किसने किया था पीटीआई दौर में ही हुआ था ना अच्छा। तेल का पैकेट कितने का था 135 रुपये का था ना अच्छा। तो 550 का किसने किया था पीटीआई दौर में हुआ था ना पीटीआई की महंगाई की हुई है वही हमारे गले पड़ी हुई है उनके ही 4 साल ये जो है ना हमारे गले पड़े हुए हैं ये ना कहें कि नून लीग ने की हुई है ये उन्होंने की हुई है
ये आप देखें पहले कितने का था, ये आप देखें कि चीनी किस तरह थी, 55 रुपये किलो थी उनके दौर में, तो क्या क्या 100 रुपये किसने की थी, इन्होंने की थी। और आटे का देख लें, ये सब उनको किया हुआ हमारे गले में पड़ा हुआ। पाइन वाम ही नहीं सही है जी, जैसे हुक्मरान वैसी है वाम, वाम नु चाहिए महंगाई की थी है बाहर निकलन। अच्छा। सीटां से इमरान खान कॉल देंदा सारी वाम कि रश पै जाता है। अच्छा। तो महंगाई के खिलाफ सारे बाहर नहीं निकलते असी, ठीक है। और पिछली बारी तरीके लैब बैग ने आवाज़ उठाई है पेट्रोल 5 रुपये उन्होंने घटाया, डरते डरते घटाया कि नहीं घटाया, फिर बाद चो भावें फिर वधाता है, लेकिन आवाम को चाहिए महंगाई होंगी है। आटा डबल रेट हो गया, आवाम नहीं बाहर निकली, चीनी कितने चली गई, पेट्रोल डेली वध रहा, डालर डेली वध रहा, सोना डेली वध रहा, पूछने वाला कोई नहीं गा, सब नू अपनी अपनी पई हुई है। जैसी आवाम वैसा हुक्मरान, यही मैसेज है। आवाम गुड होएगी तो हुक्मरान भी गुड हो गए। श्रीलंका तो देखो वजीर आजम सुटे ना गड्डी समेत, उन्होंने आवाम बाहर आई, इनकलाब आया, इनकलाब आएगा तो मुल्क सही होएगा। सानू नॉन लीग नहीं, सानू पीटीआई नहीं, सानू पीपल पार्टी नहीं, सानू अच्छा इंसान जिहड़ा मुल्क मुल्क जिंदे जिम्मे होंदा ना, उनकी जिम्मेदारी होंदी रियासत की, कि माँ बाप का जिस तरह कि मेरे पुत्र ने रोटी खाधी कि नहीं खाधी, वो जिम्मेदारी होंदी है साडे। इन्हां दा हिसाब अल्लाह ताला ने लैना, ठीक है, हर बंदे का हिसाब लैना। तुसीं ड्यूटी कर रहे तुहाडे कोल ने उहदा पुछना, क्योंकि की कर रहे हैं हुण वज़ीर आज़म, खाली बनना कुर्सी ते बहना प्रोटोकॉल लैना, यही जिम्मेदारी नहीं गी, आवाम की जिम्मेदारी है। किस हालात च ने, तनखावां नहीं वध रही, लोग परेशान ने, तो महंगाई है, गरीब आम है, कोई नहीं आ रहा, पूछने वाला कोई नहीं गा, रोटी असी दिहाड़ीदार बंदे की करांगे, किराए तो मकान है। दोनों ने की है, दोनों ने की है, दोनों ने की है। ये बस जो आता है ना वो कहते हैं मुझे अच्छा को। अच्छा। सीधी सी बात है, और हम वो कहेंगे जो हमारे हक में अच्छा होगा। बहुत ज़्यादा है इसमें तो कोई शक नहीं है, वो तो आपको पता ही है जो आजकल चल रहा है। मैंने तो इमरान खान को दिया था, और फर्स्ट टाइम डाला था मैंने, इमरान खान को दिया था, बहुत ज़्यादा की है, जाहिर सी बात है, मैंने तो आपको पहले ही कहा है। महंगाई सर आवाम ने खुद ही की है, उनकी वजह हैगी है कि आवाम सड़कों से नहीं निकलती, महंगाई करते हूँ, आवाम निकलना चाहिए ना सड़कों से निकले यार, के महंगाई घट करने लिए हूँ, जो महंगाई है सड़कों से नहीं निकलेंगे तो महंगाई किस तरह घट होएगी। तुम अपने बच्चों को कुछ लैके दोगे कि नहीं, भावे दार फड़ो या चोरी करो चिकारी करो, बच्चों ने तो लैके देना है कि नहीं, उस चीज़ का रश है मेरी जान, और कोई रश नहीं है। हाँ जी, वेले वेले बैठे ही हैं, कोई चक्कर नहीं है। आवाम की बाहर निकलती पी, आवाम बस दो नान खा लेंदी, प्रोग्राम चला लेंदी, सो जाती है, और की करना है आवाम ने। दोनों ने मिलकर की हुई है, आवाम का बेड़ा गर्क किया हुआ, क्या करें। अब हम नून लीग को वोट देते थे, लेकिन इस दफ़ा किसी को भी नहीं देना। क्यों? किसी को भी नहीं देना, कोई लायक ही नहीं है इसके, कोई लायक नहीं है। अच्छा। हाँ जी, महंगाई तो बहुत है, ये कह रहे इमरान खान ने की थी, कोई कह रहे नवाज शरीफ ने की थी, लेकिन ये इमरान खान जब से आया तब से महंगाई हुई है। दोनों ने की थी, दोनों ने की थी, बिल्कुल। तुझे वोट किनू पाया? असी किसी ने भी नहीं, पीटीआई ने उन्हों बीज बोया। अच्छा। और हुण तनावर दरख्त जेड़ा वो नून लीग कट रही है, बस यही है कि आवाम के लिए कुछ करें, आवाम के लिए कुछ सोचें। खुद इन लोगों को नहीं फ़र्क पड़ता ना कितनी महंगाई होती है, इन लोगों के घरों की बिजली फ्री है, गाड़ियाँ इनके पास एसी वाली हैं। आम आवाम के लिए सोचें, जिसने कमाना है और खाना है और अपनी फैमिली को सपोर्ट करना है, उन लोगों के लिए सोचें। गल तो यह भी कि मौजूदा हालात में असी देखना है, मौजूदा हालात जी करंट गौरमेंट हैगी है सारा सिर सिरा वो जाता है, ठीक है। वो 1.5 साल तो चला गया, बार बार तुम वो गल करिए कि इमरान खान ने महंगाई की थी। मैं चाहना वा कि करंटली देखा जाए कि जो पोजिशन है करंट कि उस गौरमेंट की है, गौरमेंट अगर इमरान खान ने महंगाई की है तो जी नैक्सट गौरमेंट आई थी उन्होंने चाहिए सी कि वह इतने काबू पाती, लेकिन लिहाजा इन्होंने कोई काबू नहीं पाया, 650 वाला तोड़ा 1150 च देना शुरू करते, लैणा लुआती, और 2 करोड़ अवाम है लाहौर की, तो कोई 2 लाख इन्होंने तोड़ा फ्री देता है, जिद कोई 6 करोड़ जरा इन्होंने 1150 का बेचता है, ठीक है ना। और डबल पैसे फिर मैसी के पैसे जे कि इन्हों की आपस ही लड़ाई है, यह देख लो जातियात दोवें एक दूजे से अटैक करते हैं, नून लीग पीटीआई नून लीग न पीपल पार्टी नून लीग न सब एक दूजे न रले ने, ठीक है। जलों उत्ते सतह से जाते हैं पार्लीमेंट से सब जफ्फिया पा रहे होंगे ने। जिदे नाल वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो शेयर करो, फिर मिले किसी और से लोरी जाने दे दो इजाजत, अल्लाह निगेबान।